टोपी लो टोपी, टोपी लो टोपी, टोपी लो टोपी, टोपी लो टोपी। सालों पहले एक गांव में एक आदमी रहता था। वो खुद टोपियाँ सिला के बाजू वाले गांवों में घूम के बेचता था। टोपी लो टोपी, रंग बिरंगी टोपियाँ, सस्ते दाम में अपनी पसंद की टोपियाँ ले लो। 4 घंटे टोपियाँ बेचने के बाद टोपी वाले ने सोचा बड़े पेड़ के छाये में बैठ के खाना खाकर थोड़ी देर सो जाए। जब टोपी वाला सो रहा था तब सब बंदर पेड़ से नीचे आए और टोपली से टोपी उठाकर पहन लिए। फिर पेड़ पर चढ़ के कूदने लगे। बंदरों की आवाज़ से टोपी वाला जाग उठा। टोपी वाले ने जब खाली टोपली देखी तब उसे बहुत गुस्सा आया। वो टोपियाँ ढूंढने लगा। जब उसने पेड़ पर बैठे बंदरों को टोपियाँ पहन के देखा तो उसे अचंभा लगा। टोपी वाले ने अपनी टोपी नीचे जमीन पर फेंक दी। टोपी वाले ने टोपी नीचे फेंकते देखकर सब बंदरों ने अपनी टोपी नीचे फेंक दी। टोपी वाला सब टोपियाँ टोपली में इकट्ठा करके टोपियाँ बेचने चला गया।